व्हाट्सअप राइडर्स, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ बाइक चेन क्लीनिंग एंड चेन एडजस्टमेंट। फर्स्ट ऑफ ऑल हम चेन क्लीनर या फिर केरोसिन से अच्छे से क्लीन करेंगे चेन की, ताकि पूरी तरह डर्ट क्लीन हो पाए चेन से। चेन को क्लीन करते रहना है जब तक कि चेन अच्छे से क्लीन ना हो जाए। फिर आपको चेन का कवर भी खोलना है, जिससे कि आपको चेन स्प्रोकेट को क्लीन करने में आसानी हो। फिर अच्छे से क्लीनिंग करना चालू करें। अच्छे से वॉश करें ताकि डर्ट सब क्लीन हो पाए, और इसे क्लीन करना ना भूलें। रीइंस्टॉल दिस। फिर से थोड़ी सी क्लीनिंग एंड वॉश इट। To adjust the chain, lose the bolt and the knot. मेन बोल्ट लूज करने के बाद 14 नंबर की स्पैनर लेना है और उसे लूज करना है कुछ इस तरह। अकॉर्डिंग टू दिस हमें टाइट या फिर लूज करना है प्रॉपर वे में। फिर चेन की टाइटनेस को देखते हुए एडजस्ट करना है 10 नंबर की डी स्पैनर के साथ। इस तरह घुमाने से आपकी चेन जो है टाइट होगी। और ऑपोजिट डायरेक्शन में घुमाने से आपकी चेन जो है वो लूज होगी। चेन को अच्छे से सेट करें, टेंशन फ्री। अच्छे से टाइट। उसके बाद एक बार चेक करके आप लॉक करें कुछ ऐसे। फिर आपको दोनों साइड एक जैसे करने हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। लुक एट दिस थिंग। ये आपको दोनों तरफ से सेट करना है एग्जैक्टली। दोनों तरफ से सेट होने के बाद इसे टाइट करें और लॉक कर दें। लॉक करने के बाद मेन बोल्ट टाइट करें। चेन सूखने के बाद अप्लाई करें ल्यूब। मैं यूज़ कर रहा हूँ इंजन ऑयल। आप चेन ल्यूब यूज़ कर सकते हैं।